So, presenting Jhanvi and Ishaan to you, ladies and gentlemen. Whoa! Okay. Okay. This is the first time I think Jhanvi has been on stage. Ishaan has already been through the promotion of a feature film. Jhanvi, when I asked you earlier on today that what are you feeling, nervous, excited, and you want to share with everyone what your immediate emotion is? Now I'm feeling nervous now that I'm in front of all of y'all, but I'm excited. I'm excited to share this with y'all. Yeah, that's about it. I can't direct you anymore. Now everything is on your own. Now you have to say whatever you feel like. No, I'm excited. I'm really nervous. I'm happy that my family is here and my dad's here. And yeah, I'm excited. I'm nervous though. Ishaan. I think we all knew that this is a momentous occasion for all of us. But till just this moment right now, I didn't feel the heartbeat. But all that's going on right now is... So, I mean, do you remember the first time that you all saw Sairat? And then when we told you that we were adapting it, do you remember that feeling that when you walked out of that screening, what you felt? I think she saw it before me. Yeah, I saw it with mom at home. And I remember watching it and telling mom that I wish that this was my first film. I wish I could do something like it. And me and mom had this big discussion about how even she wanted a role like this for me. And then you called, and then it happened. Well, that just says that, you know, you have to really put it out there. You never know what happens. Yeah. And do you remember your feeling? Yeah, for me, it was a little different because I'd met with Shashank before, and we'd already been, you know, meeting and hanging out and sort of getting to know each other because I really loved his previous work. Humpty had come out then, Badrinath had not. And one fine day, he called me up and he said that I'm going for a screening of Sairat. And will you drive with me? And I did. And on the way, he told me that, you know, I really want to make this film with you. And I was like, huh? And then I went on to see the film. And of course, I was completely, completely taken in and consumed by it. And it took me a while to come out of the feeling and then sort of register that, oh, this is a film that he wants to make with me in it. And when that really sunk in, the only thing I really felt was excitement because if it had to be made, I would want to be part of it. Oh, that, thank you. And I have to thank that every member of the family that have allowed us. Thank you, Nirima. Thank you, Boniji. Thank you to all of you who have allowed us to kind of parent your babies and see them through this journey. And thank you for all members of the family who are here on Jhanvi and Ishaan's family. Thank you to all of you, Sanjay, Anil, Kanu, everyone, all of you for coming here. All the babies here as well. I think it feels like a big family feeling. And we're going to open the questions to the house now, to Shashank, to Ishaan, to Jhanvi. Any question you like that is related to the film, ladies and gentlemen. Hi, me. My name is Alok. Hello, sir. Ishaan ko tum... She's directionally challenged, so she just feels I'm taking her case. Ishaan ko hum welcome back keh diye the. Welcome back nahi, welcome keh diye the kuch dino pehle. Jhanvi, welcome hai B-Town mein aur Hindi film industry mein. Bahut badhiya trailer hai. Aur Sairat jab saamne ho, to us ki adapt ki hui film ko karna mushkil tha, aasan tha aur kya tayariyan thi aap dono ki? Dekhi sir, ek dafa humne film dekh li. उसके बाद शशांक ने हमसे साफ-साफ कहा था कि बार-बार फिल्म को दोबारा मत देखना क्योंकि कुछ हद तक इन्फ्लुएंस हो जाते हैं हम और उसके बाद से हमने एक फ्रेश शुरुआत की और जैसे कोई भी फिल्म बनाई जाती है वैसे हमने प्रिपरेशंस किए इनका तरीका है खुद का फिल्म बनाने का प्रिपेयर करने का तो हमने बहुत सारी रीडिंग्स की बाकी कास्ट मेंबर्स से हमारी मुलाकात हुई क्रू मेंबर्स से हुई और रिहर्सल्स किए हमने और उसी फीलिंग को लेके हम सेट पर गए और मैं कहना चाहूंगा कि बहुत ही लाइवली और खुशहाल बहुत ही खुशी का एटमॉस्फेयर था सेट पे और बिल्कुल भी प्रेशर फील नहीं किया हमने और शायद ये बात मैं शशांक को क्रेडिट करना चाहूंगा कि उन्होंने कभी हमें ऐसा महसूस नहीं करने दिया कि बहुत बहुत घबराने की बात है कि हम फिल्म को अडैप्ट करने जा रहे हैं बस उन्होंने कहा कि अपना काम करो शिद्दत से दिल से और बहुत प्यार से हमने अपना काम किया दैट्स इट
जानवी जी मैं आ गई. आप क्वेश्चन को रिपीट करेंगे प्लीज, सॉरी. जब सैराट जैसी फिल्म हो, आपने देखी हो, वर्ल्ड वाइड उसका नाम हो, और उसका एक किरदार निभाना, अडेप्ट करता हुआ एक नया नई कहानी. जी जो रिंकू राजगुरु ने आरजी के किरदार के साथ किया है, वो मुझे नहीं लगता कोई दूसरा एक्टर उसको छू भी सकता है. लेकिन पार्थिवी जो मेरे कैरेक्टर का नाम है, वो आरजी के कैरेक्टर से बहुत अलग है. और मेरी कोशिश यही रही है शुरू से कि मैं मेरे किरदार को ईमानदारी से निभा पाऊँ. एंड शशांक हेल्प मी अ लॉट विद दैट. वी डिड अ लॉट ऑफ रीडिंग्स एंड Yeah, we worked on it. आज के 12 बजे के लिए PVR के ऐतिहासिक ऑडी 2 के लिए आप कितनी तैयार थी? किस तरह की प्रिपरेशन थी? कोई प्रिपरेशन नहीं थी. आप देख सकते हैं मैं बहुत नर्वस हूँ. शशांक, इसमें आशुतोष राणा को लेना, क्योंकि वो काफी अहम किरदार साबित हो सकता था जी, किस तरीके से उन्हें लिया गया जरा बताएं. जी मैं उनके साथ हम्टी शर्मा की दुल्हनिया में काम कर चुका हूँ. बहुत बेहतरीन एक्टर हैं और मैं उनसे बहुत प्यार करता हूँ. इन जनरली उनके साथ शूट करके भी बहुत मज़ा आता है. तो जब मैं उन जिस कैरेक्टर को वो प्ले कर रहे हैं उन्हें ढूंढ रहा था, मेरे पास एक ही चॉइस थी. मैं सीधा उनके पास गया स्क्रिप्ट लेके, और उन्होंने बिना स्क्रिप्ट पढ़े बोला, शशांक तेरे साथ तेरी फिल्म में मैं करूँगा ही करूँगा. बहुत मज़ा आया उनके साथ फिर से काम करके. और मैं ज़्यादा अभी और रिवील नहीं करूँगा वो क्या करते हैं फिल्म में, क्या उनका रोल है और डिटेल्स हैं. पर मुझे लगता है कि जब लोग ये फिल्म देखेंगे उन्हें उनके किरदार से फिर से बहुत प्यार होगा, और उनकी उनके अभिनय से भी. हाँ शशांक, मेरा सवाल आपसे यही. हाँ जी. ये इधर. हाय हाय हाय. हाँ जी अगर हम सैराट की बात छोड़ भी दें, हाँ तो मंसूर खान जी ने बनाई थी कयामत से कयामत, और संजय लीला भंसाली की रामलीला जी. तो इन सबों ने अलग अलग बैकड्रॉप लिया. एक गुजरात का था, एक राजस्थान का था, जो सैराट खुद महाराष्ट्र का है जी. आपने हरियाणवी लिया है, हरियाणा नहीं जी, मैंने मेवाड़ी लिया है, उदयपुर का. हाँ जी. अगर आपने राजस्थान का भी लिया है तो उस किस तरह से आपने जो लोकल थिंग्स हैं उनको उसमें डालने की कोशिश की है, और किस तरह से ये कुछ अलग है सैराट से? जी मैं खुद राजस्थानी हूँ, मैं मारवाड़ी हूँ, तो मुझे थोड़ा बहुत उस रीजन के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी है. मैं वहाँ पर जा चुका हूँ, ट्रैवल कर चुका हूँ, रह चुका हूँ, और मेरे सब रिलेटिव्स वहाँ के हैं. तो इमिडिएटली जब मैंने सैराट पिक्चर देखी थी और जब मैंने सोचा था कि मैं इसे अडेप्ट करूँगा, वो रीजन ऑलरेडी मेरे दिमाग में आ गया था. मैं वहाँ के कॉन्फ्लिक्ट से वाकिफ हूँ, वहाँ पर कैसे लोग बिहेव करते हैं, उनकी बोलचाल क्या है, उससे वाकिफ हूँ. तो वो एक नेचुरल डिसीजन था मेरे लिए. और क्या अलग है मैं क्या बोलूँ, आप लोग देखिएगा फिर आप लोग बताइएगा क्या अलग है. हमारी तरफ से हमने बहुत कोशिश की है टू बी ट्रू टू द स्टोरी. ज़बरदस्ती कुछ अलग करने की कोशिश नहीं की है कि हमें कुछ अलग बनाना है. वो ऑलरेडी इतनी ग्रेट फिल्म है कि उसे अडेप्ट करना के लिए यू हैव टू बी सेंसिटिव व्हेन यू डू इट. तो आप लोग बताइएगा आपको क्या अलग लगा. हमने हमारी तरफ से ऑनेस्टली जो हमें फ्लो ऑफ स्टोरी या जो कहानी की स्टोरी लगी वैसे हमने उसी हिसाब से ये पिक्चर बनाई. जानवी, जब फिल्म का मुहूर्त हुआ था राजस्थान में तो श्री मैम भी वहाँ पे थे, आप किस तरीके से याद करते हैं? और आज का काफ़ी अहम दिन है, पापा भी आए हैं, फैमिली भी आई है, हाउ यू गोना डेडिकेट दिस? नमस्कार, मैं रेखा खान, आप सबको आपके लेफ्ट साइड. हाँ जी. आप सबको मैं बहुत बहुत बधाई देना चाहूँगी. ट्रेलर बहुत अच्छा है, बहुत सारी शुभकामनाएं. जानवी, आपसे ही सवाल है, हम लोग ये बहुत जानना चाहते हैं कि कौन सी श्री जी की टिप्स हैं या एडवाइस हैं जो आप अपने करियर में आगे ले जाएंगी, क्योंकि आप अब जो कहते हैं ना कि वो झलक जो है वो बहुत खूबसूरत है और बहुत अच्छा लग रहा है ट्रेलर, लेकिन इस चीज़ को आप कैसे आगे देखेंगी, क्या टिप्स आप उनके याद रखेंगी अपने एक्टिंग करियर में? फर्स्टली थैंक यू. The biggest and I think the most helpful tip that she's given me is to work hard and feel every emotion, and I think that I've tried to do that. So yeah. And Ishaan और जानवी, एक और सवाल है. धड़क जो है वो कहते हैं ना कि दिल, दिमाग और जान ये सारे कुछ कुर्बान कर देने वाली एक प्रेम कहानी है. आप दोनों यंग हैं, हैपनिंग हैं, आप लोग प्यार को किस तरह से देखते हैं? क्या आप लोग मर मिटने वाले प्यार पे यकीन करते हैं? बहुत भारी सवाल पूछा. नहीं, कैरेक्टर ही ऐसा है, हम सबको पता है कि सैराट किस तरह की फिल्म है, कैसे वो लोग प्यार में कितने हद तक जा सकते हैं. आप लोग दोनों यंग हैं,
तो ये सवाल आप लोगों से तो बनता ही है। ऐसा नहीं, मेरी उम्र में भी लोग मर मिट सकते। तो ये जानी सिर्फ सिर्फ जवान लोगों पर हक नहीं है प्यार पे। बिल्कुल, मेरा भी हक है, आपका तो भी है। इसीलिए तो आप क्या मर मिटेंगी प्यार? बिल्कुल, मैं मर मिट चुकी हूँ, मतलब हम दिल दे चुके। अच्छा जी, तो जानवी और ईशान, मैं आपसे जानना चाहूंगी, आप लोग प्यार को किस तरह से देखते हैं? लव, आइडिया ऑफ लव या लव, क्या डेफिनेशन है? लव इज फ्रेंडशिप, बोल दो। लव इज फ्रेंडशिप, प्यार दोस्ती है। प्यार दोस्ती? नहीं नहीं, ये तो आप लोगों ने इतनी सीरियस उसको बहुत बहुत हल्का सा कर दिया। धड़क, जिस तरह की धड़क का मूड कुछ ऐसा है मैम। ईशान, आप अच्छा, बेइंतहा इश्क के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? ये था उनका सवाल। देखिए, प्यार और मोहब्बत पे तो हमारी जिंदगी कुर्बान है। हम जो कुछ भी हैं इज बिकॉज ऑफ द लव ऑफ आर पेरेंट्स एंड आर फ्रेंड्स एंड आर पीयर्स एंड सो आई थिंक लव इज एवरीथिंग। जी करण, आपसे एक सवाल है। बहुत सारे नए टैलेंट्स को आप इंडस्ट्री में लाए हैं, लेकिन जब इस तरह के जो स्टार सन्स हैं या नए टैलेंट आते हैं, उस वक्त आपको सबसे ज़्यादा किस चीज़ का ख्याल रखना पड़ता है? सबसे ज़्यादा कौन सी चीज़ आपके लिए अहम होती है? कि वो अपने नाम के आगे जा सके जी, और अपनी खुद की पहचान बना सके। यही हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है और यही उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, क्योंकि आजकल नाम के बारे में इतना कुछ चर्चा हो रहा है, सब नाम के पीछे पड़े हैं, ये भूल जाते हैं कि नाम के पीछे भी मेहनत है, दिल है, लगन है, जोश है, जुनून है। उन सबको मद्देनजर रख के सबको फिर डिसाइड और तय करना पड़ता है कि आसान नहीं होता कैमरा के सामने को फेस करना, ऑडियंसिस को फेस करना, यहाँ ऐसी मीडिया को फेस करना मुश्किल काम होता है। ये बच्चे हैं और हमेशा हम कोई टैग डाल देते हैं, कुछ वर्ड यूज़ करते हैं, जैसे आज सीज़न का वर्ड या दो साल चला है ये शब्द, वो शब्द मैं का इस्तेमाल भी नहीं करूँगा क्योंकि मैं फिर बढ़ावा दे रहा हूँ उसी कॉन्सेप्ट को। बस यही कहना चाहूँगा कि लोग यहाँ उस शब्द की वजह से नहीं है, अपनी मेहनत की वजह से। तो करण और पूरी टीम, मतलब इस फिल्म को हम लोग बहुत अच्छे से कई बार हम लोगों ने देखा है, सुना है, खूब पढ़ा है इस बारे में। तो इस फिल्म को हमने खूब देखा है, सुना है, पढ़ा है, खूब चर्चा हुई है, लेकिन उसके बाद भी जब इस फिल्म का ट्रेलर हम देख रहे थे तो बहुत ज़्यादा खूबसूरत है, और जब भिंगाट गाना बजता है तो सचमुच दिल धड़कने लगता है, धड़क धड़क। और इस आपके इस ट्रेलर की तारीफ इसलिए भी बार बार, और मुझे लगता है हर किसी को करनी चाहिए, एक बार हो गई तो नहीं, क्योंकि आपका जो नर्वस टेन है, जो आपकी पहली फिल्म है, वो खत्म हो जाए, जो नर्वस है आपके अंदर, क्योंकि बहुत खूबसूरत ट्रेलर है। और पहली बार जब जानवी से हम लोग मिले थे कभी, तो एक मैगजीन का लॉन्च था, तब वो हिंदी नहीं बोल पा रही थी, लेकिन आज जब वो राजस्थानी बोल रही थी तब लग रहा था कि बहुत काम किया उन्होंने भाषा पे। आपके मुंह में घी शक्कर। मैं चाहूंगा कि आप राजस्थानी भाषा में अपनी फिल्म के बारे में कुछ बताएं, ताकि वो हमारे लिए भी, हम दिखा सके लोगों को कि वो सच में भी बोलती है, फिल्म के लिए भी नहीं कहा उन्होंने। एक लाइन है तो बोल दो, पूरी चर्चा करने की जरूरत नहीं है। मने मेवाड़ी आवे। हाय जानवी, ईशान, दिस इज वैशाली चंद्रायो। हाय वैशाली, My question is, if you could share with us the first day of shoot, your debut film, Jhanvi, how was the first day? And later about the kissing scene as well. Flash forward. The first day was a lot of fun. I think that we weren't that nervous because Shashank had already, you know, established a very safe environment for us. We were already feeling like a family, but... so it was just fun. I was just really excited to be in front of the camera. I remember I didn't sleep all night. And then, neither did I, and it was just generally a very euphoric environment, because we began with Yaad Lagla, and he was playing the song on soundtrack as we were shooting. So after having done a scene, we started shooting that, and I remember asking Shashank multiple times that is it okay, are we getting what we wanted, because we were having so much fun that I forgot we were working. We were just improvising. Well, not that improvised. Sorry, the director was sorry. How many retakes, Shashank, if you could tell us? About what? The first scene? Yes. I actually said okay at the very first shot, and then everyone panicked and said, "Arey, ek aur to le lo, safety ke liye." So I think the first one was like, we're ready to go. We've rehearsed the film a lot. We've worked very hard on it. So I don't think so. Humme se koi itna nervous tha. तो मैंने तो पहले ही बोला ओके मूविंग ऑन, बिकॉज जैसे करण ने कहा मेरे को लगे मेरे को टाइम पे पिक्चर खत्म करनी है। पर नहीं, आई थिंक ज्यादा टेक्स नहीं लिए किसी ने भी, एंड इट वेंट ऑफ रियली वेल। इट्स वेरी फॉन्ड मेमोरीज ऑफ डे वन।
We have last two questions, ladies and gentlemen. Hello, Karan Johar ji. हाँ जी. आरती सक्सेना. यहाँ यहाँ यहाँ. जी नहीं अब तक तो हमारी मुलाकात नहीं. अभी होगी जब हमारी फिल्म तैयार होगी तो we'll make sure that all the two teams meet and see the film together. करण जौहर जी आरती सक्सेना हेलो To answer your question के you know बहुत बड़ी risk थी कि नहीं तो होते हैं हर film बनाने में risk तो होती है risk factor तो ज़रूर आ जाता है but I think जो अगर आपने सायराट देखी है तो वो it's about innocent love पहला प्यार और I think उससे depict करने के लिए वो innocence की बहुत ज़रूरत होती है for that you need first time talent तो इसलिए मैंने जब और to answer your second question जब दोनों से मैं मिला मैं in fact मैंने ईशान को की तस्वीर देखी थी उनका Instagram पे कुछ उसके videos देखे थे तो मैं उस वक्त एक जो एक show judge कर रहा था शाहिद के साथ तो मैंने बस शाहिद से कहा कि I want to meet your brother and actually one day he just happened to be on set to visit शाहिद और मैंने उसको दूर से देखा और मुझे पता चल गया कि ये है इसमें बात है body language में आँखों में एक एक उसकी personality में एक बात है और I think वही instinct ironically मुझे शशांक की भी हुई जब वो मेरे कैबिन में आए थे मुझसे मिलने तो मेरा ये यही है कि instinct based वो पहली feeling जो आ जाती है हमारे जहन में वो I think always dictates most of my decisions with जानवी मनीष मल्होत्रा ने जानवी almost उनके मैं हमेशा बोलता हूँ मनीष उनके fashion father है और बहुत करीबी रिश्ता है उनका जानवी की परिवार के साथ तो मनीष बहुत बातें करता था जानवी के बारे में एंड यू नो आई ऑलमोस्ट फेल लाइक आई न्यू हर एज वेल सो वन डे आई हैपन टू जस्ट यू नो गो एंड मीट हर फैमिली एंड उसके बाद मैं जानवी से अकेले में मिला और मेरे पास कुछ ऐसे कविताएं थीं कुछ ऐसे डायलॉग्स थे बस मैंने कहा बैठे बैठे बस ऐसे तुम पढ़ लो और मैंने उसकी आंखों में वो एक एक्साइटमेंट देखी एक बड़े पर्दे को फेस करने की एक एक बहुत बहुत बेकरारी एक एक्साइटमेंट और मुझे पता चल गया कि जस्ट लाइक हर अमेजिंग लीनियज ये भी बड़े पर्दे में बहुत छा सकती है एंड शी विल शाइन एंड दैट वाज द रीजन व्हाई वी डिसाइडेड टू गो अहेड एंड मेक दिस फिल्म मेरा सवाल जानवी से जानवी जी यहां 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 हेलो हेलो जानवी जी यहां पे लास्ट सवाल है लेडीज एंड मेरा सवाल आपसे है कि फादर्स डे है अभी 17 को और आपके डैडी आपके साथ है और एक तरह से वो आपके आज का आदर्श है हाँ सब सपोर्ट दे रहे हैं तो आप मेरा सवाल ये है कि आपके डैडी ने आपको क्या टिप दिया एज ए हीरोइन वो मेरे लिए था ये सवाल या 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 नहीं मेरे लिए था मैं हीरो हो नहीं सकता फादर्स डे रिलेटेड जी हाँ पापा ने एक्चुअली कोई टिप नहीं दिया लेकिन बहुत सारा प्यार दिया है मुझे एंड अ लॉट ऑफ सपोर्ट एंड एनकरेजमेंट एंड आई थिंक दैट मींस मोर देन एवरीथिंग थैंक यू लेडीज एंड जेंटलमैन थैंक यू एंड आई हैव टू अगेन टेक अ बीट बिफोर वी कॉल दिस आई हैव टू टेक अ बीट टू थैंक ऑल द फैमिलीज थैंक यू अनिल थैंक यू हर्ष थैंक यू बोनी जी थैंक यू नीलिमा जी थैंक यू मैम थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग हियर थैंक यू संजय थैंक यू कन्नू थैंक यू महीप थैंक यू अंतरा थैंक यू टू ऑल द बच्चास थैंक यू एवरीबडी थैंक यू रूमी जी थैंक यू फॉर बीइंग सच अ बिग सपोर्ट थैंक यू फॉर इवन सीइंग द फिल्म एंड आई